हेलो व्यूअर्स, आज हम आपको दिखाएंगे वाटर प्यूरिफायर इंस्टॉलेशन प्रोसेस जो आज हम अपने किचन में इंस्टॉल करने जा रहे हैं। द प्रीवियस वाटर प्यूरिफायर हैज around 3 or 4 steps of water purification, but हम जो न्यू वाटर प्यूरिफायर आज इंस्टॉल करने जा रहे हैं, दिस प्यूरिफायर हैज around 9 steps of water purification system. This purifier has made by कुचीना। थोड़ी देर में हमारा ये इंस्टॉलेशन प्रोसेस स्टार्ट हो जाएगा। हम एकदम शुरू से लेकर एंड तक आपके साथ पूरा प्रोसेस शेयर करेंगे। इन दिस चैनल वी हैव लॉट्स ऑफ वीडियोस रिगार्डिंग singing, cooking, creativity works, dancing, and some funny videos made by local artists. So, friends, keep watching and keep supporting us. Thank you guys. ये है हमारा कुचीना का प्योरिका एक्सेल प्लस प्रीमियम वाटर प्यूरिफायर। This purifier has 9 steps of water purifications including RO, UV, UF, TDS controller, everything is there. कुचीना का प्रोडक्ट है। इसका प्राइस है 23,990 रुपीज़ एंड स्टार्ट्स आवर अनबॉक्सिंग प्रोसेस। दिस इज द माइक्रोन एंड द पर्सन इज अनबॉक्सिंग द प्यूरिफायर। This is the glass tray. और ये निकल गया हमारा वाटर प्यूरिफायर जो कुचीना का है। ये अभी रैपर को निकालेंगे। ये हो गया पूरा। दिस इज द माइक्रोन, दिस इज द प्यूरिफायर, ब्लैक प्यूरिफायर, वेरी क्लासी फिनिश माइक्रोन, and the person is measuring the place where to drill and where to make the purifier mounted, and the drilling process starts. Taking time। ये हो गया हमारा माउंटिंग प्रोसेस कंप्लीट एंड दिस ड्रिल इज फॉर द माइक्रोन। ये हो गया हमारा माइक्रोन का माउंटिंग। Setting the things. This is the socket, this is the micron iron cutter, this
the process started. It will take around half an hour to make the water purified. This is the full view, and here comes the purified water ready to drink. Thank you.